الحمد لله رب العالمين وبه أستعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون گرامی قدر حضرات و خواتین, آج ہم نے آپ کے سامنے سورہ یونس کی آیت نمبر 59 اور 60 کی تلاوت کی ہے, جس میں اللہ تبارک و تعالی اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرما رہا ہے کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہیے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جو رزق نازل فرمایا ہے اس رزق کا کچھ حصہ تم نے حرام کر لیا ہے اور کچھ حصہ حلال رکھا ہے, مجھے بتاؤ کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس بات کی اجازت دی ہے یا تم اللہ پر جھوٹ باندھ رہے ہو, افترا کر رہے ہو؟ اور ان لوگوں کا جو لوگ اللہ کے نام پر جھوٹ باندھتے ہیں, افترا کرتے ہیں, گڑھ کے اللہ کی طرف اپنی طرف سے کوئی بات کہہ کے اللہ کے نام منسوب کر دیتے ہیں, قیامت کے دن کے بارے میں ان کا کیا خیال ہے؟ یقیناً اللہ تعالی لوگوں پر بڑے ہی فضل و کرم والا ہے, لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. اس میں آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ مشرکوں پر اس بات کا انکار کر رہا ہے کہ اللہ نے جو کچھ رزق نازل کیا ہے, مشرکوں نے اس رزق میں اپنی طرف سے کچھ کو حرام کر لیا, کچھ کو حلال کر لیا, جبکہ اصل یہ ہے, اللہ تعالیٰ کے اتارے ہوئے رزق میں اصل یہ ہے کہ اللہ نے وہ رزق اپنے بندوں کے لیے نازل فرمایا ہے, چاہے وہ کھانے کی چیزیں ہوں, چاہے وہ پہننے کی چیزیں ہوں, چاہے وہ اور کوئی چیزیں ہوں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں فرمایا قل من حرم زینت اللہ التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق, اللہ تعالیٰ نے جو زینت اپنے بندوں کے لیے پیدا فرمائی ہے اور جو پاکیزہ رزق انہیں عطا کیا ہے, اس میں کون ہے جس نے ان چیزوں کو حرام کر دیا؟ تو گویا اس میں اصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری چیزوں کو اپنے بندوں کے لیے حلال کیا ہے. اس سے اہل علم نے یہ قاعدہ نکالا ہے کہ تمام کھانے پینے پہننے کی چیزوں میں اصل یہ ہے کہ وہ حلال ہیں, وہ اللہ کا فضل ہے, وہ اللہ کی نعمت ہے, اور اس میں اپنی طرف سے کوئی حرام نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب سے دلیل نہ مل جائے, جب تک کہ اللہ تعالیٰ نہ روک دے اور اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کے ذریعے سے, اپنی شریعت کے ذریعے سے کسی چیز سے منع نہ فرما دے, تب تک وہ چیز اللہ کے بندوں کے لیے حلال ہے. یہ آیت اس بات پر دلیل ہے, اور کسی چیز کو حلال اور حرام کرنے کا اختیار یہ صرف اللہ رب العالمین کے پاس ہے. اللہ کے پاس کسی اور, اللہ کے سوا کسی اور کے پاس اس کا اختیار نہیں ہے, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کو بھی اس بات کا اختیار نہیں دیا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے جس چیز کو چاہے حلال کر لیں اور جس چیز کو چاہے حرام کر لیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان سے کہہ دیجئے اور ان پر انکار کیجئے کہ جو رزق اللہ نے اتارا ہے اس میں سے کس کو وہ کچھ چیزوں کو وہ حلال کر لیتے ہیں, کچھ چیزوں کو حرام کر لیتے ہیں. کیا ان لوگوں نے حلال یا حرام کیا تھا؟ قرآن پاک کی دیگر آیات میں اس کا ذکر ہے کہ ان لوگوں نے بعض قسم کے جانوروں پر سواری کرنا, بعض قسم کے جانوروں کا گوشت کھانا, انہوں نے اپنی مرضی سے
कुछ लोगों के लिए हलाल और कुछ लोगों के लिए हराम कर दिया था, जैसा कि अल्लाह ने फरमाया मा जअल अल्लाह मिन बहीरतिम वला साइबतिम वला वसीलतिम वला हाम। बहीरा, साइबा, वसीला, हाम ये जो उन लोगों ने अपनी तरफ से बना रखा था, मखसूस नाम रखा था और अपने बुतों के नाम पे उन्हें छोड़ दिया करते थे, ये सब उनकी अपनी गढ़ी हुई खुद साख्ता बातें थी। अल्लाह ताला ने कभी किसी रसूल के जरिए से उन्हें यह हुक्म नहीं दिया था। तो अल्लाह ताला जो रिस्क भेजता है, जो रिस्क नाजिल फरमाता है, ये अल्लाह ताला की पूरी रहमत होती है अपने बंदों के लिए। और अगर बंदे खुद इस तरह की हरकत करें कि उसमें से कुछ चीजें हराम कर लें और कुछ चीजें हलाल कर लें, तो ये उनकी तरफ से इफ्तिरा है। उन्होंने अल्लाह ताला ने कहा उनसे पूछिए अल्लाहु अज़ीना लकुम, क्या अल्लाह ने तुम्हें इस बात की इजाजत दे रखी है, अम अल्लाह तफ्तरून, या तुम अल्लाह पर झूठ गढ़ रहे हो। और जाहिर है कि अल्लाह ताला ने उन्हें इजाजत नहीं दे रखी है, तो फिर दूसरा ही जवाब हुआ कि वो लोग अपनी तरफ से झूठ मूठ गढ़ के अल्लाह के नाम इसे मंसूब कर रहे हैं। फिर अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि अच्छा ये बताओ कि वो लोग जो अल्लाह के नाम झूठ गढ़ रहे हैं, कयामत के दिन के बारे में उनका क्या ख्याल है, यानी कयामत आने वाली है और वो हिसाब का और सजा और जजा का दिन होगा, वो बदले का दिन होगा। जो लोग अल्लाह के नाम से झूठ गढ़ेंगे तो क्या अल्लाह ताला उन्हें यूं ही छोड़ देगा? अल्लाह ताला उनसे पूछेगा नहीं कि तुमने मेरा नाम लेके ये झूठ क्यों बोला था, मेरे नाम इस झूठ को क्यों मंसूब किया था? यहां से अहले इल्म ने ये मसला निकाला है कि फतवा देना बहुत बड़ा जिम्मेदाराना अमल है, और कोई भी शख्स अगर दलील के बगैर और यकीनी इल्म के बगैर अपनी तरफ से किसी चीज को जायज और नाजायज कहता है, तो अल्लाह ताला के यहां उससे बास पुरस होगा, उससे पूछा जाएगा कि तुमने इस चीज को जायज कहा था, इस चीज को नाजायज कहा था, यह अल्लाह की इजाजत थी तुम्हारे लिए, तुम्हारे पास इसकी दलील थी, या तुमने अपनी तरफ से कह करके ऐसा गढ़ लिया था? तो ये बहुत जिम्मेदारी का काम है और ये बहुत हसास और संजीदा अमल है फतवा देना, ये कोई आसान बात नहीं है और बहुत खतरनाक इकदाम है। जो लोग इल्म के बगैर इसकी जुरात करते हैं अपने आप को बहुत बड़े खतरे में डालते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन लोगों का जो लोग ऐसी हरकत करते हैं, अल्लाह के नाम से कोई चीज गढ़ के अल्लाह की तरफ मंसूब कर देते हैं, कयामत के दिन के बारे में उनका क्या ख्याल है? अल्लाह ताला ने फरमाया यौमल कियामती तरल्लज़ीना कज़बू अलल्लाह वुजूहुहुम मुस्वद्दा। कयामत के दिन आप उन लोगों को देखेंगे कि जो अल्लाह के नाम झूठ गढ़ते हैं, उनके चेहरे स्याह होंगे, ये उनकी सजा होगी, ये अल्लाह ताला की तरफ से उन पर अजाब होगा। इसी तरह से उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल्लाहा लज़ू फज़लिन अलन नास, अल्लाह ताला लोगों पर बड़े फजल वाला है। फजलिन तनकीर नकरा है ताजीम के लिए, यानी बहुत बड़े फजल वाला है अल्लाह ताला लोगों पर। लेकिन लोगों पर अल्लाह का फजल यह है कि अल्लाह ने उन्हें अक्ल से नवाजा है, अल्लाह ताला ने अपने रसूलों को उनके पास भेजा है, अल्लाह ने अपनी शरीयत दी है, अल्लाह ने जिस तरह सूरज की रोशनी दी है उनकी बसारत के लिए, इस तरह वही की रोशनी अता फरमाई है उनकी बसीरत के लिए, तो अल्लाह ताला के बेशुमार एहसानात और फजलो करम है उसके बंदों पर। लेकिन अक्सर लोगों का हाल यह है कि वो शुक्रगुजारी का रवैया नहीं अपनाते, वो या तो इन नेमतों का एतराफ नहीं करते, अल्लाह ताला के इन नेमतों का एतराफ नहीं करते और उसकी शुक्रगुजारी नहीं करते, उन नेमतों का नाम लेके अल्लाह ताला की तारीफ नहीं बयान करते कि अल्लाह की नेमत है, और उन नेमतों को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अल्लाह की फरमा बरदारी में इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि इसके बरखिलाफ या तो उन नेमतों को हराम कर लेते हैं और इस्तेमाल नहीं करते, गोया वो नाशुक्री कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि हमें इस नेमत की जरूरत नहीं है, अल्लाह ने जिन चीजों को हलाल कर दिया है, अपनी नेमत बना के अता किया है। जब कोई कहता है कि मुझे ये नेमत नहीं चाहिए, मैं ये नेमत नहीं खाऊंगा, हराम कर ले रहा है, तो गोया ये भी अल्लाह की नेमत को ठुकराना है कि अल्लाह ने दिया और उसके बावजूद वो शख्स उस नेमत को इस्तेमाल नहीं कर रहा है।
इसीलिए अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक शख्स को देखा कि फटे पुराने जो है खराब लिबास में था, तो उससे पूछा कि तुम फकीर आदमी हो या तुम्हारे पास कोई माल है? तो उसने कहा, कैसा माल? मेरे पास ऊंट, बकरियां और घोड़े और हर तरह का माल मेरे पास मौजूद है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अल्लाह ताला चाहता है कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे को माल दे तो उसकी नेमत का असर उस पर जाहिर हो। तो इसलिए जिसको अल्लाह माल दे उसे अच्छा खाना चाहिए और अच्छा पहनना चाहिए। और यूं ही जैसे सूफिया ने जो चीजें मशहूर कर रखी हैं जोहद के नाम पर, वो सही नहीं है। जोहद के नाम पर बहुत सारे गोलू और बेजा बातें जो उन्होंने फैला रखी हैं, वो इस आयत के खिलाफ जाती है। तो अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र ये भी है कि आदमी उन नेमतों का एतराफ करे, अल्लाह का नाम लेके उन नेमतों को जिक्र करके अल्लाह का शुक्र अदा करे, उन नेमतों के जरिए से अल्लाह उन नेमतों को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अल्लाह की इताअत में इस्तेमाल करे, उन नेमतों को अल्लाह की नाफरमानी में इस्तेमाल ना करे। और बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जो इस तरह काम करते हैं और उन नेमतों को हराम ना कहे, ये भी नाशुक्री की एक सूरत है। अल्लाह ताला हम सबको अपनी नेमतें पहचानने वाला और उन नेमतों की कद्र करने वाला और उन नेमतों पर उन नेमतों के जरिए से अल्लाह ताला की इताअत और फरमाबरदारी करने वाला और उन नेमतों को अल्लाह की नाफरमानी में ना इस्तेमाल करने वाला और इसी तरह से उन नेमतों की हकीकी शुक्रगुजारी अता करने वाला बनाए और उनकी नाशुक्री से हम सब की हिफाजत फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना व सल्लम।